मिलिए किलडियर बर्ड से, जो एक्टिंग में हॉलीवुड को भी पीछे छोड़ देगी। क्योंकि जैसे ही इसे कोई शिकारी जानवर या फिर कोई इंसान दिखाई देता है तो वैसे ही ये अपने टूटे पंखों का करतब दिखाने लगती है, जिससे शिकारी को लगे कि इसको चोट लगी है। फिर जैसे जैसे आप इसके करीब जाएंगे ये हर बार थोड़ी थोड़ी दूर आगे बढ़ती चली जाएगी, और फिर जैसे ही आप इसका थोड़ा और पीछा करेंगे तो ये अचानक से उड़ जाएगी। लेकिन क्यों? क्योंकि ऐसे करतब दिखाकर ये शिकारियों को अपने घोंसले से दूर ले जाती है, जिससे कि इसके बच्चे सुरक्षित रहे।